दोस्तों उम्मीद करता हूँ सब भाई दोस्त ठीक होंगे। पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। माशाल्लाह आज मैं आपको अच्छे मुंदरे दिखाऊंगा जो एक नंबर क्वालिटी में मुंदरे हैं। काफ़ी सारे दोस्त आते हैं गुजरांवाली से और सियालकोट फैसलाबाद से आते हैं, लेकिन उन्हें चीज़ों का पता नहीं होता। कोई नए पहली दफ़ा काम स्टार्ट करते हैं ना, उन्हें कुछ चीज़ का पता नहीं होता कि कौन सी चीज़ अच्छी है कौन सी हल्की है। ये मैं आपको आज जो प्योर चीज़ें हैं वो मैं आपको दिखाऊँगा। प्योर नुकरा प्योर कजला इंशाल्लाह वो मैं आपको दिखाऊँगा। पहले हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि रोज़ की मज़ीद अच्छी वीडियो आप भाइयों को इंशाल्लाह मिलती रहेंगी और खूबसूरत से खूबसूरत जानवर इंशाल्लाह भाइयों को मैं दिखाता रहूँगा। ये माशाल्लाह पहले नंबर पे ये देखें, इसका नाक देखें और बिल्कुल ये कक्का है माशाल्लाह। बिल्कुल ये देखें दोनों के नाक देखें माशाल्लाह, लंबाई वेल बिल्कुल ओके होंगे, क्योंकि हमें तो इस चीज़ का पता है। ये देखें माशाल्लाह इस चीज़ देखें, हमें तो इस चीज़ का पता है कौन सी चीज़ आगे अच्छा कद करेगी कौन सा नहीं करेगी, क्योंकि हमारा ये माशाल्लाह काम है और दादा बाबा से माशाल्लाह यही काम आ रहा है हमारा, मुंदरों का बकरों का माशाल्लाह। ये देखें और एक नंबर चीज़ क्वालिटी वाले इंशाल्लाह मैं आप भाइयों को दिखाता हूँ कौन सी चीज़ अच्छी है कौन सी हल्की है। ये माशाल्लाह पहले नंबर पे खड़े हैं बिल्कुल ओरिजिनल है तीनों माशाल्लाह, दो ये और एक माशाल्लाह ये खड़ा हुआ है ना मुँह वगैरह सो। ये माशाल्लाह देखें कक्का है, इसका नाक देखें लंबाई तीनों को माशाल्लाह वेल बिल्कुल ओके है। ये चीज़ एक नंबर है। और दोगले भी ये देखें, ये दो दोगले हैं। अच्छी चीज़ हल्की चीज़ माशाल्लाह, उनमें रेट में भी फ़र्क होता है। फिर वो कहते हैं यार अच्छी चीज़ रेट ज़्यादा है, अच्छी चीज़ का रेट ज़्यादा होता है हमेशा। और यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ कुछ, ये देखें माशाल्लाह, इसका मुंह देखें नाक माशाल्लाह लंबाई वेल ये देखें बिल्कुल खूबसूरत है। ये देखें माशाल्लाह नाक इसका देखें, ये अच्छी चीज़ होती है माशाल्लाह। ये देखें इसका मुंह देखें माशाल्लाह। और एक यहाँ पे ये खड़ा हो, ये देखें माशाल्लाह। हर चीज़ का अपना रेट होता है, हर चीज़ की अपनी क्वालिटी है, रेट उसका हर चीज़ का अपना अपना है। ये देखें चीज़ डबल हड्डी में है। और ये चीज़ें माशाल्लाह देखें हर चीज़ माशाल्लाह अपनी खूबसूरती और अपने म्यार पे माशाल्लाह बिकती है। ये देखें जोड़ी, ये जोड़ी 60,000 की है, लेकिन चीज़ें माशाल्लाह देखें बिल्कुल ओरिजिनल है एक नंबर। उधर उधर करा ये देखें इसका ए भाई उधर कर मिल गया। और इसका माशाल्लाह मुंह देखें लंबाई वेल माशाल्लाह इसकी देखें बिल्कुल ओके, ये मुँह उधर। और ये यहाँ पे खड़ा हुआ माशाल्लाह हर चीज़ ये देखें प्योर। ये कजला है माशाल्लाह, नाक इसका देखें खूबसूरत से खूबसूरत चीज़ें इंशाल्लाह मैं आप को दिखाऊंगा आज। ये देखें प्योर क्वालिटी में जो है एक नंबर चीज़ें, ये देखें गारंटी की होंगी जो अच्छी माशाल्लाह आज आगे अच्छी हाइट करेंगे। और ये देखें तीन यहाँ पे खड़े हुए हैं, हमें तो सब कुछ का पता है कौन सी चीज़ आगे अच्छा कद करेगी कौन सी नहीं करेगी। ये देखें डबल हड्डी में बच्चे हैं माशाल्लाह खूबसूरत हैं। ये देखें माशाल्लाह एक से बढ़कर एक जानवर इंशाल्लाह आप को मैं दिखाऊंगा आज खूबसूरत से खूबसूरत। ये चीज़ें माशाल्लाह देखें लाजवाब खड़े हुए हैं। और मंडी में माशाल्लाह काफ़ी सारा माल खड़ा हुआ, छोटा बड़ा हर साइज़ में इंशाल्लाह। इसका मुंह देखें नाक देखें माशाल्लाह बहुत खूबसूरत है माशाल्लाह। ये देखें ओरिजिनल चीज़ होगी। और भी माशाल्लाह काफ़ी सारा खड़ा हुआ है यहाँ पे माल मैं आपको दिखाता हूँ, छोटे बड़े हर साइज़ में। और जोड़ी माशाल्लाह यहाँ पे खड़ी हुई है, ये देखें माशाल्लाह इसका मुँह नाक इसका देखें कोट बिल्कुल निकला हुआ बाहर। और इसका माशाल्लाह गोड़ देखें बिल्कुल खूबसूरत है माशाल्लाह, ये असल चीज़ होती है। ये देखें माशाल्लाह नकोड़ इसका देखें बिल्कुल खूबसूरत है माशाल्लाह। और इसका माशाल्लाह मुंह देखें ओरिजिनल चीज़ है। ये देखें नाक इसका बिल्कुल बाहर निकला हुआ है नाक इसका, ये माशाल्लाह चीज़ है। इसका नाक देखें बिल्कुल बाहर निकला हुआ है, ये माशाल्लाह चीज़ देखें बिल्कुल एक नंबर है ओरिजिनल। ये वक्त कटेगा। और ये भी माशाल्लाह देखें बिल्कुल एक नंबर चीज़ है, दोनों ओरिजिनल है। और भी माशाल्लाह काफ़ी सारा माल खड़ा हुआ है, मैं आप भैया को भी दिखाता हूँ। और ये अच्छी हाइट में लेकिन ये कीमत में सस्ते हैं। ये 16-16 हज़ार के हैं, 2 3 4 5 6 हैं, 6 हैं 16-16 हज़ार के। ये दोगले हैं क्रॉस हैं, ये सस्ते हैं माशाल्लाह बिल्कुल। ये भी हैं खूबसूरत वैसे, ये देखिए 16-16 हज़ार में ये 6 हैं माशाल्लाह खूबसूरत है। और यहाँ पे ये बड़े खड़े हुए हैं, ये देखिए हर चीज़ का अपना रेट होता है और हर चीज़ की अपनी क्वालिटी होती है। ये मुंद्रा देखें माशाल्लाह छोटा बच्चा खड़ा हुआ है, ये भी खूबसूरत है माशाल्लाह। ये देखें मुँह इसका माशाल्लाह देखें नाक बहुत ही प्यारा है माशाल्लाह। ये देखें और यहाँ पे एक कक्का माशाल्लाह खड़ा हुआ है, ये भी सही है माशाल्लाह खूबसूरत है। कक्का मुँह लंबाई वेल बिल्कुल ओके है। मंडी में माल तो बहुत हो, लेकिन हर चीज़ की अपनी क्वालिटी होती है। छोटे बड़े हर साइज़ में मंडी में माल आ जाता है, लेकिन जो बंदा नए आता है उसे कुछ पता नहीं होता यार ये कौन सी चीज़ अच्छी है कौन सी हल्की है। और ऐप वाले जानवर भी मंडी में बहुत आते हैं। यहाँ पे धोखे फरे भी मंडी में बहुत होते हैं, क्योंकि यहाँ जो मादी है वो नर के हिसाब से बिक जाती है। ये देखिए किसी को पता नहीं चलता ना नए बंदों को, इस वजह से। और मंडी में माल तो माशाल्लाह बहुत होता है, छोटा बड़ा हर साइज़ में माल इधर बहुत है माशाल्लाह। ये देखिए इंशाल्लाह मैं आप भैयों को अच्छी तरह से गाइड करूँगा और ख़ूबसूरत से खूबसूरत जानवर इंशाल्लाह मैं आपको दिखाऊँगा।
और ये लाइन में खड़े हुए कजले हैं माशाल्लाह सारे, ये देखें बिल्कुल ये लाइन में खड़े हुए हैं कजले हैं सारे। जिस पे इन्हें कजले लेने हैं इंशाल्लाह वो भी रब्ता करेगा, इंशाल्लाह मिल जाएंगे। खूबसूरत है माशाल्लाह, एक से बढ़कर एक है चीज़ें माशाल्लाह देखें। और ये देखें लाजवाब, देखिए माशाल्लाह लाजवाब चीज़ें होंगी माशाल्लाह, एक से बढ़कर एक इंशाल्लाह। और ये माशाल्लाह सारे कजले खड़े हुए लाइन में बिल्कुल 11 नग हैं सारे कजले। जिस पे कोई 11 के 11 इकट्ठे चाहिए इंशाल्लाह रब्ता करेगा वो भी इंशाल्लाह मिल जाएंगे उसे। खूबसूरत चीज़ें होंगी माशाल्लाह, एक से बढ़कर एक। और जिस महीने मंडी में विज़िट करना है इंशाल्लाह रब्ता करके आ सकता है। मोहम्मद राशिद गोट फार्म इंशाल्लाह रब्ता करें और उसे इंशाल्लाह अच्छी चीज़ मिलेगी, गारंटी की होगी इंशाल्लाह। खूबसूरत मुंदरे मिलेंगे इंशाल्लाह, ये देखें। और किसी भाई ने राजनपुरी बकरियाँ लेनी है इंशाल्लाह वो भी उसे मिल जाएंगे। और कीमत भी बिल्कुल जायज़ मुनासिब होगी, ज़्यादा नहीं होगी इंशाल्लाह। ये चीज़ें देखें बहुत आला किस्म की चीज़ें माशाल्लाह, खूबसूरत है माशाल्लाह। मंडी में माल तो काफ़ी सारा खड़ा हुआ है ना, छोटा बड़ा हर साइज़ में। जिस महीने भी मंडी में विज़िट करना है इंशाल्लाह आज है जुमेरात, जुम्मे इतवार को इंशाल्लाह मंडी लगती है और मंगल को भी लगती है। जिस महीने भी आना इंशाल्लाह रब्ता करेगा आएगा इंशाल्लाह, जायज़ मुनासिब कीमत में इंशाल्लाह उसे जानवर मिलेंगे। और खूबसूरत से खूबसूरत होंगे माशाल्लाह, किसी वक्त मुंदरे में इंशाल्लाह कमी नहीं होगी, एक नंबर गारंटी के होंगे। ये देखिए बहुत ही माल माशाल्लाह खड़ा हुआ है मंडी में, छोटा बड़ा हर साइज़ में खड़ा हुआ है, ये देखिए।